चलिए दोस्तों, जैसा कि मैंने देखा कि आपका स्टार हच और जो आपका जीरो बटन है वो काम नहीं कर रहा है। तो चलिए मैं आपको इसके लिए ट्रिक्स बताते हैं कि किस तरह से ये वर्क करने लगेगा। तो चलिए सबसे पहले देखिए, सबसे पहले आप मीटर को एक प्रोड नेगेटिव पर रखें। जैसा कि मैं कर रहा हूँ उसको फॉलो करते रहिए आप। सब ट्रैक चेक करें कि किस में पल्स आपका आ रहा है कि नहीं आ रहा है, उसको देखिए पहले। देखिए दोस्तों कि इसमें सारे में पल्स आ रहे हैं। देखिए स्टार बटन में क्या है कि आपका पल्स नहीं आ रहा है। तो एक प्रोड को ग्राउंड पर रखिए और देखिए कि इसमें कौन सा ट्रैक, ऊपर वाला ट्रैक की मिडिल वाला ट्रैक आपका कटा हुआ है। तो देखिए दोस्तों कि ऊपर वाला ट्रैक पर पल्स नहीं आ रहा है और मिडिल वाला ट्रैक फिर चेक कीजिए। तो देखिए मिडिल वाला ट्रैक पर क्या है, पल्स आ रहा है। इसका मतलब है कि ऊपर वाला ट्रैक आपको कटा हुआ है। तो चलिए सबसे पहले क्या करते हैं कि उसको जो उससे ट्रैक जो गया हुआ है उसमें से आपको सबसे पहले क्या है करना है कि उसको हल्का निकेल जो चढ़ा हुआ उसको खरोचना है। पहले सबसे पहले खरोचें। उसके बाद खरोचने के बाद क्या है कि एक प्रोड जो कटा हुआ है उस पर रखें और एक प्रोड उसमें कंटिन्यूटी चेक करें। देखिए बीप का साउंड जो आ रहा है उससे पता चल रहा है कि ट्रैक आपको वहाँ तक क्लियर है। चलिए उससे आगे बढ़ते हैं। देखिए बीप का साउंड आ रहा है, इसका मतलब वहाँ तक ट्रैक आपका सही है। चलिए उसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखिए वहाँ भी देखिए कि हाँ, यहाँ पर भी आपका आ रहा है ट्रैक, बीप का साउंड आ रहा है। इसका मतलब ट्रैक आपका यहाँ तक ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते रहिए। देखिए वहाँ पर भी ठीक है। उसके बाद जैसे देखिए आगे बढ़ रहे हैं कि वहाँ पर आपका ट्रैक नहीं आ रहा है, इसका मतलब है कि आपका बीच पर पॉइंट कहीं टूटा हुआ है। देखिए तो अब इसको क्या करना है कि एक वायर जहाँ टूटा हुआ है उसको ट्रैक आप अच्छी तरह से देखिए और देखने के बाद क्या करना है कि उस ट्रैक में जो एक वायर लीजिए और जो पॉइंट आपका कटा हुआ है उस पर जोड़िए। जैसा कि मैं कर रहा हूँ उसको आप फॉलो करते रहिए। देखिए जिसमें आपका जो ट्रैक कटा हुआ है उस पर आप उसको जोड़िए। हालांकि वायर आपको इतना लंबा लेना नहीं है, क्या है कि मतलब ट्राई करने के लिए आपको बता रहे हैं। सिर्फ जहाँ पर पॉइंट आपका कटा हुआ है छोटा वायर भी आप जोड़ सकते हैं। देखिए उसके बाद उसमें आप पल्स चेक कीजिए। जैसा कि मैं कर रहा हूँ उसको फॉलो करते रहिए आप। देखिए पल्स आने लगा। तीनों बटन पर आप चेक करते हैं, चेक करके देख लीजिए पल्स आने लगा। इसका मतलब आपका क्या है कि कीपैड वर्क